जैसे तुम लोगों ने देखा होगा कि जो लोग बुलेट वुलेट चलाते हैं तो उसके साइलेंसर वाइलेंसर में कुछ कर लेते हैं और आवाज बहुत गंदी और इरिटेटिंग और बहुत ज्यादा आती है। कोई बच्चे को वो एटीट्यूड दिखता होगा, ए भाई आवाज ढिक ढिक हो रही है, देखा होगा। जो लोग सोचते हो कि भाई ये तो रोने वाली बात है, भाई 2 कौड़ी की आवाज है। जिस बच्चे को लगता है कि वो बहुत अच्छी सी आवाज आती है, सर क्या बात कर रहे हो सर, रौला होता हमारे स्कूल के बाहर से जब निकलते हैं ना पटाखे फोड़ते हुए, गवाह लगते